नमस्कार मी रंजना पाटील ठाणे डेली न्यूजमध्ये आपले सर्वांचे हार्दिक स्वागत करते आपल्या शहरातील ताज्या घडामोडी पाहण्यासाठी आमच्या चॅनलला लाईक सबस्क्राईब जरूर करा सर्वात पहिले आपल्या मोबाईलवर चला तर पाहूया ठाणे डेली न्यूज हमेशा एक पाऊल पुढे उल्हासनगर शहरातील आताची मोठी बातमी उल्हासनगर कॅम्पिन कुवाराम चौक स्टेशन रोड हेमराज डेअरीच्या मागे दिलीप बाबू पारोलेकर नावाच्या व्यक्तीवर घरात घुसून दोन जणांनी हत्यारने केला जीव घेणा हल्ला ओ जीवे ठार मारण्याची दिली धमकी दिलीप बाबू पारोलेकर याला मध्यवर्ती रुग्णालयात उपचारासाठी केले भरती चला तर पाहू या ठाणे न्यूज बातमी तुमची नजर आमची क्या नाम आपका दिलीप बाबू पारो लेकर क्या हुआ सर में दोपहर को खाना खाने जैसे आया घर पे बारह पचास को जितने जैसे मैं घर की सीढ़ी चढ़ के ऊपर चढ़ा इतने में बिट्टू ठाकुर और पंकज करोसिया ये लोग हथियार लेके आए उन लोगों ने उसे हमला किया उसके पंकज ठाकुर दो ने दोनों ने हमला किया है और हमको धमकी भी दी बोला हम सब सबको ख़त्म करेंगे मारेगा सबको तो मैं पूरा लवोलवान हो गया पूरा एकदम के किया। साथ में कोई पुलिस वाला एक भी नहीं आया लड़के रोत रोते ये पट्टी किया सर। से दो चार दिन पहले की एक्टिवा खड़ी थी बाहर उसको गिरा के तोड़ किया उसने उसका गुस्सा निकाला हमने पुलिस में कम्प्लेन भी की थी उसकी तीन चार दिनों ने कम्प्लेन ली दी हुई उधर तीन चार दिन पहले ही बह नहीं आज उसने आके ऐसा झिंगाना किया है हमला कहाँ पे तो हुआ हमला मेरे घर के बाहर ही हुआ है कितने लोग थे दो हां तो कम्युनिटी एप्लीकेशन हां कम्युनिटी भगत कौरम चौक स्टेशन रोड एमरा डेरी के पीछे आपका नाम क्या है दिलीप बाबू पारो लेकर सर में कितना टाका है हां सर में टाका कितना है सर में तो लिखा हुआ है कागज के ऊपर अच्छा है सर में टाका है ना किस चीज से मारा था रोड और लोगों की कोराड़ी भी लेके आए थे अभी, अभी, अभी क्या आपकी, आपकी मांग के, आपकी मांग हमारी है सर उनको अभी तीन दो साल लगा के मर्डर के जुर्म में अंदर कर दो तो हम सही रहेंगे आप मर्डर के जुर्म में इनको अंदर कर दो तभी हम रहेंगे। वो हमको धमकी देके वापस आके मारेंगे